की बात है, एक राजा साहब के पास में बड़ा सुंदर विशाल महल था और उस विशाल से महल में एक सुंदर सी बगीची थी। उस सुंदर सी बगीची में एक माली था और अंगूरों की बेल थी। माली जो था वो इस बात से परेशान था कि अंगूरों की बेल पर रोजाना एक चिड़िया आकर के आक्रमण करती थी और कुछ इस तरीके से वो अटैक करती थी कि जो मीठे मीठे अंगूर थे उन्हें तो खा लेती थी, जो हद पके थे और जो खट्टे अंगूर थे उनको जमीन पर गिरा जाती थी। माली इस बात से बड़ा परेशान चल रहा था कि इस अंगूरों की बेल को ये चिड़िया एक दिन तबाह कर देगी, नष्ट कर देगी। उसने बहुत कोशिश की लेकिन कुछ उसको सोल्यूशन मिला नहीं, तो वो राजा के पास पहुंचा और राजा साहब को जाकर के कहा कि मालिक हुकुम, आप ही कुछ कीजिए, मुझसे कुछ हो नहीं पा रहा है, अंगूरों की बेल कभी भी खत्म हो सकती है। राजा ने कहा, माली साहब आप टेंशन मत लीजिए, आपका काम मैं करूंगा। अगले दिन राजा साहब पहुंचे, खुद अंगूरों की बेल के पीछे जाकर के छुप गए और जैसे ही चिड़िया आई, राजा ने फुर्ती दिखाते हुए चिड़िया को पकड़ लिया। जैसे ही चिड़िया को पकड़ा, चिड़िया ने राजा से कहा कि हे राजन, मुझे माफ कर दो, मुझे मत मारो, मैं आपको 4 ज्ञान की बातें बताऊंगी। राजा बहुत गुस्से में थे, बोले पहली बात बता। चिड़िया ने कहा कि अपने हाथ में आए शत्रु को कभी जाने ना दे। राजा ने कहा दूसरी बात बता। चिड़िया ने कहा कि कभी भी असंभव बात पर यकीन ना करें। राजा ने कहा बहुत हो गया ड्रामा, तीसरी बात बता। चिड़िया ने कहा बीती बातों पर पश्चाताप ना करें। राजा ने कहा अब चौथी बात बता, खेल खत्म करता हूं, बहुत देर से परेशान कर रखा है। चिड़िया ने कहा राजा साहब, आपने जिस तरीके से मुझे पकड़ा हुआ है मुझे सांस नहीं आ रही, अगर आप मुझे थोड़ा सा छोड़ देंगे, ढील देंगे, तो शायद मैं आपको चौथी बात बता पाऊं। राजा ने हल्की सी ढील दी और चिड़िया उड़ करके डाल पर बैठ गई। चिड़िया ने कहा राजा साहब, मेरे पेट में 2 हीरे हैं। ये सुनकर के राजा पश्चाताप करने लगा, उदास हो गया और राजा की ये शक्ल देख करके चिड़िया ने कहा कि राजा साहब, आपको अभी 4 ज्ञान की बातें बताई थी। पहली बात बताई थी अपने शत्रु को कभी हाथ में आने के बाद छोड़े ना, आपने हाथ में आए हुए शत्रु को यानी मुझे छोड़ दिया। दूसरी बात बताई थी असंभव बात पर यकीन ना करें, आपने यकीन कर लिया कि मेरे छोटे से पेट में 2 हीरे हैं। तीसरी बात बताई थी कि बीती हुई बात पर पश्चाताप ना करें, आप उदास हैं, आप पश्चाताप कर रहे हैं, जबकि मेरे पेट में हीरे हैं ही नहीं, जो है ही नहीं उसको सोच करके आप पश्चाताप कर रहे हैं। उस चिड़िया ने 4 बातें राजा को नहीं, हम सबको भी बताई। हम सब भी जो बीत चुका होता है उस पर कई बार पश्चाताप कर रहे होते हैं, हमेशा पास्ट में रहते हैं और फ्यूचर की सोचते नहीं है। प्रेजेंट में रहना शुरू कीजिए, फ्यूचर के लिए प्लानिंग करना शुरू कीजिए, अपने ड्रीम्स को फॉलो करना शुरू कीजिए। जिंदगी में जो हो गया उस पर आपका कंट्रोल नहीं है, लेकिन जो होगा उसको आप बदल सकते हैं।